अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जब आप विंडो इंस्टॉल करते हैं या अपडेट करते हैं तो एक इशू आता है कि आपके जो साउंड होता है वो डिसेबल हो जाता है। मेरे पास ये स्क्रीनशॉट ये मौजूद है जिसके अंदर ये मेरा जो विंडो में साउंड डिसेबल हो गया था, ये आप देख सकते हैं। स्क्रीनशॉट ये क्रॉस बना हुआ आ रहा है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप इसको किस तरीके से दोबारा इनेबल करते हैं। तो सबसे पहले आपको माई कंप्यूटर में जाना पड़ेगा, फिर आप पीसी के ऊपर क्लिक करेंगे, फिर आप इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, फिर आप मैनेज पर जाएंगे। फिर ये जैसे ये मैनेज की विंडो खुल जाएगी तो आप मैनेजर डिवाइस के ऊपर जाएंगे। थोड़ा सा ये टाइम ले रहा है। जैसा ये खुल जाएगा ये आप डिवाइस मैनेजर के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूरे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर आप साउंड वीडियो गेम कंट्रोलर के ऊपर आप जाएंगे और यहाँ पर आप राइट क्लिक करेंगे, अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर। फिर आप यहाँ पर ब्राउज माई कंप्यूटर फॉर ड्राइवर सॉफ्टवेयर और लेट मी पिक फ्रॉम अ लिस्ट ऑफ डिवाइस ड्राइवर ऑन द कंप्यूटर, देन सिलेक्ट आप हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइस को आप सिलेक्ट करें और नेक्स्ट कर दें। फिर ये पूछेगा कि इंस्टॉलिंग डिवाइस नॉट रिकमेंडेड बिकॉज ये कंपेटेबल नहीं है हार्डवेयर पर। आप इसको नो के बजाय आप येस दबा दें, ये फिर ये इंस्टॉल हो जाएगा। फिर इसके बाद जो भी आपका इशू वगैरह होगा वो रिसॉल्व हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं इसने इंस्टॉल कर लिया, फिनिश इंस्टॉलिंग ड्राइवर सॉफ्टवेयर फॉर द डिवाइस। आप ये देख सकते हैं, मैं आपको चला के दिखा दूंगा वीडियो। ये देख रहे हैं बिल्कुल विंडो बिल्कुल सही से चल रही है, प्रॉपर वीडियो, नॉइस वगैरह बिल्कुल सही है प्रॉपर। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।